हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस प्रोग्राम में। दोस्तों, आज हम प्याज के विषय पर चर्चा करेंगे, कैसे प्याज के सही प्रयोग से आप अपने शरीर की कुछ समस्याओं पर काबू पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, प्याज हम दो रूपों में पाते हैं, लाल प्याज और सफ़ेद प्याज। इसे हम लाल कांदा और सफ़ेद कांदा के नाम से भी जानते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके शरीर में अगर दांतों से संबंधित कोई भी समस्या हो, पैरिया हो, मसूड़ों से संबंधित कोई समस्या हो, तो कच्चे प्याज अगर खाने की अगर आदत आप रखते हैं, प्रतिदिन एक कच्चा प्याज अपने भोजन के साथ आप सेवन करते हैं, तो प्याज में एंटीबैक्टीरियल एलिमेंट रहने के कारण आपके दांतों से संबंधित कोई भी समस्या आपको होने नहीं पाएगी। दोस्तों, अगर आपको बुखार हो, सर्दी हो, खांसी हो, एलर्जी की समस्या हो, तो दमा की भी समस्या हो, तो दोस्तों इस परिस्थिति में आप घबराए नहीं। इसके लिए आप प्याज के रस को सही रूप में निकाल लें। जैसे इन तस्वीरों आप देख रहे हैं, इसको अच्छी तरह से मिक्सर ग्राइंडर से, जूसर ग्राइंडर से, जो कुछ भी आपको निकाल सकते हैं, पहले प्याज के रस को अच्छी तरह से निकाल लें और उसमें शहद की मात्रा, जितनी प्याज की मात्रा आप लेते हैं उससे आधी शहद की मात्रा को उसमें मिलाएं और उसका अच्छे से मिश्रण तैयार कर उसे दिन में 3 बार 2-2 चम्मच लेने की आदत डालें। दोस्तों, इसका आप सही ढंग से अगर प्रयोग करते हैं तो दोस्तों इन बुखार की समस्या में, खांसी की समस्याओं में, विशेषकर दमा की समस्याओं में आपको ये बहुत ही प्रभावकारी असर छोड़ेगा और आप इससे लाभान्वित होंगे। अगर विशेषकर शरीर में, फेफड़ों में बलगम जमने की समस्या होती है, प्याज के रस और शहद के मिश्रण को अगर आप सही ढंग से अगर प्रतिदिन 3 बार अगर लेते हैं 2-2 चम्मच, तो ये आपके शरीर से बलगम को डाइल्यूट करके, पतला करके बाहर निकालने में मदद भी करता है। दोस्तों, अगर आपके शरीर में एनीमिया की समस्या हो, खून की कमी हो गई हो, तो दोस्तों उसमें भी प्याज आपको इस समस्या से निजात पाने में मदद करता है। दोस्तों, चूँकि प्याज में आयरन की मात्रा भी मौजूद होती है, अतः ही आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा को बढ़ाने में और ब्लड को सही फॉर्म में लाने में आपकी मदद करता है। अतः दोस्तों, प्याज के ये 3 समस्याओं में गुणकारी है। अतः दोस्तों, सही तरीके से हीमोग्लोबिन की समस्या होने पर भी प्याज आपको, जैसा अभी मैंने बताया, ब्लड की कमी पूरी करती है। इन सभी समस्याओं में दोस्तों इसका सही रूप में प्रयोग करें। अगर ये समस्या बहुत गंभीर रूप में हो गई हो तो डॉक्टर से संपर्क अवश्य ही करें, इसमें तनिक भी देरी नहीं करें। और चूँकि ये हमारे बताए हुए विधि घरेलू उत्पाद से संबंधित है, आयुर्वेदिक कह सकते हैं, तो इसे के प्रयोग से भी आप डॉक्टर के बताए हुए दवा का सेवन कर सकते हैं और ये आपके लिए बहुत प्रभावकारी होगा। डॉक्टर से भी इस सेवन से संबंध में सलाह कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये सूक्ष्म जानकारी थी। प्याज के सही ढंग से प्रयोग से आप अपने दांतों की समस्या, शरीर में खून की कमी एवं खांसी, दमा, बलगम से समस्या को कैसे प्याज के सही प्रयोग से ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों, हमारा ये छोटा सा प्रोग्राम कैसा लगा, इस संबंध में अपने राय दें, रिएक्शन दें, लाइक हमारे बटन को सेलेक्ट जरूर करें और फिर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब तो करें ही। सब्सक्राइब करते रहने से हमारे जो भी अपडेट होंगे आपको मिलते रहेंगे। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।